एक न्यू क्रिएटर को बहुत सी चीज़ों की ज़रूरत होती है, लाइक मोशन बैकग्राउंड्स, साउंड इफेक्ट्स, लेकिन ज़्यादातर लोगों को ये पता ही नहीं होता कि इन्हें डाउनलोड कैसे करें। आज की इस वीडियो में तुम्हें मिलेंगे 100+ प्रीमियम मोशन बैकग्राउंड्स लाइक दिस एंड साथ ही 100+ साउंड इफेक्ट्स लाइक पॉप, वूश, क्लिक एंड डाउनलोडिंग प्रोसेस इज़ वेरी सिंपल। तुम्हें सिर्फ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ तुम्हें डायरेक्ट गूगल ड्राइव का लिंक मिल जाएगा। पर खबरदार, अगर सब्सक्राइब करे बिना गए तो सब्सक्राइब करो, लिंक पे क्लिक करो, डाउनलोड करो एंड एंजॉय।